हेलो दोस्तों, अगर आप परेशान हैं अपनी पुरानी से पुरानी खांसी को लेकर के तो आप अपनी पुरानी खांसी को 2 से 3 बार में ही खत्म कर सकते हैं। इसके लिए आपको अदरक के छोटे छोटे से टुकड़े करने हैं, बिल्कुल बारीक बारीक, जितना कि आप खा सकते हैं। उसके बाद में इसमें आपको 1 चम्मच के करीब शहद लेना है। ये देखिए, इस तरीके से दोनों को आपस में मिलाने के बाद में हमारी दवाई जो है सर्दी खांसी की बिल्कुल तैयार है। आप इसको सुबह में या फिर शाम में, दोनों टाइम में किसी भी एक टाइम आप इसको लेकर के चबा चबा करके खा लीजिए। ऐसा करने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी जो है तुरंत ठीक हो जाएगी। बहुत ज्यादा राहत मिलेगी आपकी खांसी में इस नुस्खे के इस्तेमाल से।